वालेकुम मेरे भाइयों और मेरी बहनों। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। और आज हम आपको अपने बर्ड का शो कराते हैं। और उससे पहले वीडियो दिखाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे जो चैनल में नहीं है तो वो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट लाजमी करें ताकि आने वाले वक्तों में आपको वीडियो टाइम पे पहुँच सके। शुक्रिया। अब आप हमारे बर्ड का शो करें। बर्ड की क्वालिटी चेक करें आप, माशाल्लाह। शरादी, खाल, लक्के, कातिद, असील, ये 4-5 नस्लें हमारे पास, माशाल्लाह। ये ग्रे शरादी, माशाल्लाह। देख कितने शौक से दाना खा रहे हैं। अब इनको डालते हैं पानी।
माशाल्लाह देख कितने शौक से पालक खा रहे हैं। इस पालक से बहुत कैल्शियम वगैरह आयरन वगैरह मिलता है, तो बच्चे अच्छे पालते हैं, बड़े शौक से। माशाल्लाह चेक करें, आज हम अपने सेटअप में नए बर्ड लेके आए, ये जावा मुर्गा। माशाल्लाह चेक करें, क्वालिटी चेक करें। बहुत नायाब कलर है। दोस्तों अब आप हमें इजाज़त, और आप हमारे बर्ड शॉप को लाजमी सब्सक्राइब करें, ताकि हम आपको आने वाले वक्तों में अच्छी अच्छी वीडियो बना के दिखा देंगे। और अब आप हमें दे इजाज़त। ओके, ढेर सारा प्यार। अल्लाह हाफिज़।